क्या हुआ जब इन जानवरों के सामने मिरर को रख दिया गया और वे उल्टी सीधी हरकत करने लगे। तो सबसे पहले जब एक चीता के सामने मिरर को रखा गया तो चीता का रिएक्शन देखने लायक था। नंबर 2, जब एक शेर के सामने मिरर को रख दिया गया तो भाई शेर भी कंफ्यूज हो गया और मिरर के पीछे देखने लगा। वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। मतलब भाई गजब। अब नंबर 3, लेकिन उसे देखने से पहले आपको भी एक गुड न्यूज मिलेगा अगर आप हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो मिलेगा ही मिलेगा। तो नंबर 3 पे जब एक हाथी के सामने मिरर को रख दिया गया तो भाई हाथी का रिएक्शन आप खुद ही देख लो। मतलब गजब।